एक नई वीडियो के साथ दोस्तों की खिदमत में हाजिर हैं। एक मशीन को, ये मशीन मेरे पास है सग में कोनिका मिनोल्टा बिज़अप 601। इसको मैंने एक जुगाड़ लगाया है, वो जुगाड़ मैं आपको बताता हूँ। कामयाब जुगाड़ है, बहुत फ़ायदेमंद जुगाड़ है। हुआ ऐसे है कि प्रेशर रूलर फट गया था, जिसकी वजह से प्रॉब्लम बहुत बड़ी बन गई थी। तो प्रेशर रूलर मिल नहीं रहा था, तो उसको मैंने कैसे रिपेयर किया है। ये ट्रे मिलती है हार्डवेयर वालों के पास से, अक्सर टूटी वगैरह पे या नल वगैरह पे ये लगाई जाती हैं। तो ये इसको मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मशीन मैं ओपन करता हूँ ना, ये मशीन ओपन की है मैंने। ये देखें, वो देखें, वो लगी हुई है। ये देखें, ये ठीक है। ये प्रेशर रूलर जो असल होता है वो ब्लैक कलर का होता है। लेकिन ये जो है ये क्या कहते हैं, मैंने उसके ऊपर टेप लगा दिया और इसमें से 10 प्रिंट मैंने निकाले भी हैं। तो ये बेहतरीन चल रही है। तो ये आप, अगर आपका प्रेशर रूलर फट जाए या कोई भी मसला हो, तो आप अपनी मशीन को ये लगा सकते हैं। ये लगा लिया जी। अभी मैं आपको एक आधा कोई प्रिंट निकाल के भी दिखा देता हूँ। ये मैं बाईपास से एक पेज निकाल भी देता हूँ आपको। ये मैंने एक पेज ले लिया है, इससे मैं आराम से रखूँगा। इसमें आपने जो टेक्निक इस्तेमाल करनी है वो सिर्फ ये करनी है कि आपने थोड़ा सा रिज़ल्ट हल्का कर देना है। ठीक है, आप ये देखें, ये मेरे पास पेपर पड़ा हुआ है, ये मैं इसमें लगाता हूँ। और इसका दूसरा करना क्या है, आपने फिनिशिंग को ऊपर कर देना है, फेस अप कर देना है। ठीक है, तो ये ऊपर हो गया है और ये मैंने बटन दबाया है, वो पेज आया है। तो ये देखें जी, ये इसने प्रिंट निकाल दिया है बाहर। अब आपने जहन में क्या रखना है, आपका फिनिशर ऊपर होना चाहिए। ठीक है, फिनिशिंग ऊपर होना चाहिए, फिर आपका ये काम करेगा। नहीं तो ये पेज बहुत ज़्यादा फंसाएगा। तो ये थी छोटी सी एक ट्रिक की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो तक दें इजाज़त। पहले तो कोशिश करें, अगर आपके पास बजट है तो आप प्रेशर रूलर चेंज कर लें। अगर प्रेशर रूलर बजट नहीं है या कोई इशू है, यहाँ पे ये दरअसल में आप प्रॉब्लम ये बनी हुई है कि पाकिस्तान में मुज़ाकरात हो रहे हैं ईरान और अमेरिकन वार की वजह से, तो इस वजह से सप्लाई नहीं आ रही है, जिस वजह से ये मुझे अर्जेंट एक जुगाड़ लगाना पड़ गया। तो ये मैंने जुगाड़ लगा लिया है। तो ये मैं आपको रिज़ल्ट भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ठीक हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो तक दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।